السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. محترم ناظرین کرام, میں نے سورہ حجرات سورہ نمبر 49 کی آیت نمبر 10 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے میری تقریر کا عنوان ہے بکھرتا خاندان. ناظرین کرام, آپ غور کریں, دیکھیں, گھر چھوٹا ہو یا بڑا ہو, خاندان چھوٹا ہو یا بڑا ہو, لڑائی جھگڑا ہر گھر کی کہانی ہے. ہر جگہ لوگ پریشان ہیں, آپس میں لڑ رہے ہیں, جھگڑ رہے ہیں, دوریاں بڑھ رہی ہے, بات چیت بند ہے, پریشانی آپس میں بڑھ رہی ہے, محبت ختم ہوتی جا رہی ہے, ایک دوسرے کے دشمن بنے بیٹھے ہیں. کبھی کبھی دیکھے ہوں گے کہ جی سگے والے نے اپنے سگے والے کو مار ڈالا, دل میں کھنس لیے بیٹھے ہیں, بغض ہے, عداوت ہے, کینہ ہے, حسد ہے. ایک برتن کئی جگہ پہ رکھے ہوئے تھے, اس میں آواز آ رہی ہے. تو جوائنٹ فیملی کی وجہ سے مسائل بڑھتے جا رہے ہیں. خاندان جو اپنا بکھر رہا ہے اس کی ایک اہم وجہ جوائنٹ فیملی بھی ہے. آپ دیکھ لیجئے رشتے ناطے بھی ٹوٹ رہے ہیں. الاقارب کل اقارب, الاقارب الف قاف الف رابا کل اقارب, عین قاف الف رابا. رشتے داری جو ہے وہ بچھو کی طرح ہے, بچھو ڈنک مار لے تو ہر طرح کے رشتے دار پائے جاتے ہیں. تو جس طریقے سے رشتے دار ٹوٹ رہے ہیں خاندان بھی ٹوٹتا جا رہا ہے. تو آج مجھے جو بات کرنی ہے وہ گھر کے بارے میں, گھر کیسے ٹوٹ رہا ہے, جوائنٹ فیملی کیسے ٹوٹ رہی ہے, اس کے بارے میں دھیان دینا ہے. ماں باپ کس طریقے سے اپنے بچوں سے ناراض ہیں, بچے لوگ کس طریقے سے اپنے ماں باپ سے ناراض ہیں, گھر کے اندر کا کیا ماحول ہے وہ دیکھنا ہے. پھر اسی طریقے سے ساس بہو کے جو جھگڑے ہیں اس کو کیسے ختم کرنا ہے. تو خاندان جو ہے, گھر کا خاندان کس طریقے سے خراب ہو رہا ہے, بیکار ہو رہا ہے, اسے سدھارنا ہے, اسے صحیح کرنا ہے. آجو باجو میں جو ہیں ہمارے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ ہمارے تعلقات کیسے ہیں, رشتہ داروں کے ساتھ کیسے ہیں, خاندان کے لوگوں ساتھ کیسے ہیں, وہ ٹوٹ رہا ہے اسے بچانا ہے. اسی مقصد کے تحت میں آپ کے سامنے بات کرنا چاہ رہا ہوں بکھرتا خاندان, ٹوٹتا خاندان. جو آیت میں نے پڑھی ہے پہلے اس کا ترجمہ آپ کے سامنے رکھوں. سورہ حجرات سورہ نمبر 49 آیت نمبر 10, ان نم المؤمنون اخوا, مومن آدمی آپس میں بھائی بھائی ہیں. یاد رکھیے گا اسلامی رشتہ خونی رشتے سے بڑا ہے. خونی رشتے کی اہمیت بھی ہے, اسلامی رشتے کی اہمیت سب سے زیادہ ہے. پھر آگے کہا فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ, بھائیوں کے درمیان صلح کرا دو. اس سے یہ پتہ چلا جھگڑا ہوگا لیکن صلح کرانا ہے. پھر آگے کہا وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, اور اللہ سے ڈرتے رہو شاید کہ اللہ تم پر رحم فرمائے. اللہ سے ڈرتے رہو ضرور اللہ تم پر رحم کرے گا, اللہ کی رحمت تمہیں ملے گی. اللہ کا ڈر اور خوف اپنے دل میں رکھو. ڈر اور خوف نہ ہونے کی وجہ سے خاندان ٹوٹ رہا ہے, رشتہ داری ختم ہو رہی ہے, خاندان بکھر رہا ہے, لوگ ادھر سے ادھر جا رہے ہیں. یاد رکھیے گا آپس میں لڑنے جھگڑنے کی وجہ سے نام نہیں ہوتا بلکہ نام بدنام ہو رہا ہے. فلاں جگہ کے لوگ کیسے ہیں, فلاں گھر کے لوگ کیسے ہیں, لڑتے ہی رہتے ہیں, بھائی بھائی میں لڑائی ہو رہی ہے, پھر اسی طریقے سے ساس بہو میں لڑائی ہے, پھر اسی طریقے سے ننند بھوجائی میں لڑائی ہے, خون کے پیاسے ہیں لوگ, منہ پھلائے ہوئے ہیں, کئی سالوں سے بات چیت بند ہے, اور جب بٹوارے کی باری آتی ہے تو آپ دیکھیے گا
अरे भाई बांट सकते थे, कई भाई हैं, चलिए भाई आप ये सामान रख लीजिए, मैं ये सामान रख लेता हूँ, लेकिन नहीं, चार भाई हैं तो एक सामान को काट काट के चार हिस्सा करेंगे, किसी का काम आ सकता नहीं, काम आ सकता है। आपने भी देखा होगा, मैंने भी देखा है, समाज में भी लोग देख रहे हैं कि ख़ानदान किस तरीके से टूट रहा है। लोग जब ज़िद पर आ जाते हैं तो क्या क्या नहीं करते हैं भाई, सामान को काटने की ज़रूरत क्या थी। मिसाल के तौर पर एक बाल्टी है, तो बाल्टी किसी एक को दे दीजिए, नहीं, चार जगह उसका हिस्सा लग सकता, उसको काटा जा सकता, लेकिन एक भाई को नहीं देंगे। आपने नहीं देखा? तो इस आयत के अंदर ये कहा गया कि सुलह कराओ भाइयों के दरमियान। आज सुलह कराने वाले लोग कहाँ हैं? याद रखिएगा, जो लोग सुलह सफाई का काम करते हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। फैमिली कोर्ट के अंदर हमारे बहुत सारे झगड़े हैं, भाइयों के झगड़े हैं, फैमिली के झगड़े हैं, मामूली बात पर झगड़े हैं, बैठ कर हल किया जा सकता है। कुछ लोगों को ऐसे होने चाहिए जो आगे बढ़ें, लेकिन ऐसे कम ही लोग पाए जाते हैं जो आगे आते हैं। हाँ, बझाने वाले लोग हैं, लड़ाने वाले लोग हैं, मिलाने वाले लोग कम हैं, लेकिन जो मिलाने का काम कर रहा है वो नफली रोज़े, नफली नमाज और नफली सदका व खैरात से अच्छा काम कर रहा है। हदीस के अंदर क्या आया? सुनन अबी दाऊद, किताबुल अदब, किताब नंबर 40, हदीस नंबर 4919, सही हदीस है ये। अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अला उखबिरुकुम बे अफजल मिन दरजति सियाम वस्सलाह वस्सदका, क्या मैं तुम लोगों को रोज़े से, नमाज से और सदका व खैरात से अच्छी चीज़ ना बतला दूँ? अब आपको सुनकर ताज्जुब होगा कि भाई नमाज से भी अच्छी चीज़ क्या है, रोज़े से भी अच्छी चीज़ क्या है, सदका व खैरात से भी अच्छी चीज़ क्या है। तो यहाँ नमाज से मुराद फ़र्ज़ नमाज नहीं है, नफिली नमाज है। रोज़े से मुराद रमज़ान के रोज़े नहीं हैं, फ़र्ज़ रोज़े नहीं है, बल्कि नफली रोज़े मुराद हैं। सदका व खैरात से मुराद ज़कात नहीं है, बल्कि आम सदका व खैरात मुराद है, यानी नफली नमाज, यानी नफली रोज़े, नफली नमाज और नफली सदका व खैरात से बेहतर है। क्या बेहतर है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या ना बतला दूँ, क्या है बेहतर, क्या है बेहतर है? इस्लाह ज़ातिल बैन, आपस में सुलह करा देना। तो जो लोग भी मिलाने का काम कर रहे हैं, सुलह करा देते हैं भाइयों के दरमियान, फिर इसी तरीके से माँ बेटे के दरमियान, बाप बेटे के दरमियान, सास बहू के दरमियान, ननद भौजाई के दरमियान, ख़ानदान में एक दूसरे के दरमियान, तो ये नफली नमाज, नफली रोज़ा और नफली सदक़े खैरात से बेहतर है। फिर आगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, व फसाद ज़ातिल बैन अल हालिका, और आपस का लड़ना झगड़ना दीन को मूढ़ देता है। जब लड़ाई झगड़ा कीजिएगा तो दीन मुड़ जाएगा, दीन बर्बाद हो जाएगा। दीन कैसे बर्बाद हो जाता है लड़ाई झगड़ा से? क्योंकि जब आदमी लड़ता है, झगड़ता है, फिर वो किस हालत में चला जाता है, कैसा हो जाता है, चाहे पढ़ा लिखा रहे या जाहिल जट रहे, हम और आप अगर किसी से लड़ेंगे तो हमारे अखलाक का जनाजा निकल जाता है। कैसे जनाजा निकलता है? गीबत करते हैं, चुगलखोरी करते हैं, हसद और जलन रखते हैं, एक दूसरे के खिलाफ हमेशा सोचते रहते हैं और सोच सोच के अपने दिल को तकलीफ़ में लाते रहते हैं, दिमाग को ख़राब करते रहते हैं, है कि नहीं ऐसा? तो आपस का लड़ना झगड़ना दीन को मूढ़ देता है। मूढ़ना कितनी बेहतरीन मिसाल है, आप गौर करें। हज्जाम के पास जाइए, नाई के पास जाइए, तो क्या बोलते हैं? भाई टकला बना दे। तो टकला बना दिया, फिर वो क्या करता? आईना दिखाता, भाई साहब आईना देख लीजिए। तो आईना देखते कहीं पर बाल नज़र आया तो क्या बोलते हैं? अरे भाई यहाँ पर बाल है, उसको ज़रा साफ़ कर दे। तो सर को, टकले को एकदम चकाचक कर देता है, यानी एक भी बाल कहीं भी रहने नहीं देता। वही हालत है कि जब हम और आप किसी से लड़ते हैं, झगड़ते हैं, तो अखलाक के एकदम निचले दर्जे तक चले जाते हैं और सामने वाले के ख़िलाफ़ बुराई करते रहते हैं, दूसरे को उकसाते रहते हैं, प्लानिंग करते रहते हैं और अपने अखलाक का जनाजा निकाल देते हैं। इसलिए आपस का लड़ना झगड़ना दीन को मोड़ देता है। इसलिए आपने सुना होगा, कई सालों के बाद किसी ने अपने भाई को मार डाला। कितने बदनसीब ऐसे हैं जो अपने बाप को मार देते हैं, अच्छा उसको दिया, मुझे नहीं दिया, मार देते हैं। माँ बाप से बातचीत बंद किए हुए हैं, अपने भाई बहन से बातचीत बंद किए हुए हैं। कुछ लोगों को फ़ख्र है, कुछ लोगों को अपनी दौलत पर नाज है। तो मेरे भाइयों, तो नाज़रीन इकराम, गौर करने की ज़रूरत है, ख़ानदान टूट रहा है। वजह क्या है? अगर हम और आप लड़ाई झगड़ा करेंगे तो नुकसान है। वजह क्या है उस पर गौर करना है। आदमी गुस्से में आ जाता है,
और गुस्से में आकर ही फैसला करता है। कभी ऐसा नहीं हुआ कि गुस्से में आकर ये कहा हो अपनी बीवी से कि आज मैं तेरे लिए इतने हज़ार की अंगूठी लेकर आता हूँ। याद रखिएगा, दो वक्त अगर हम और आप कोई भी फैसला करेंगे तो नुकसान हो सकता है। इंतहाई खुशी के वक्त क्या हुआ फैसला और इंतहाई गुस्से के वक्त क्या हुआ फैसला। अच्छा ये बताइए, तलाक आदमी खुशी में देता है, अक्सर तलाक गुस्से में है कि नहीं है? तो गुस्सा जो है यही है, ऐसा गुस्से की वजह से खानदान ज़्यादा टूटता है। नंबर एक गुस्सा, इसलिए अपने आप पर काबू रखिए। और गुस्सा शैतान की तरफ से है। शराब को कहा जाता है ये बुराइयों की माँ है, तो गुस्से को मैं कहता हूँ ये बुराइयों का बाप है। वो कहाँ किसी से कम है। गुस्सा आने पर ही आदमी किसी को कत्ल करता है, गुस्सा आने पर ही आदमी किसी को मारता है, क्योंकि उसकी तबीयत के ख़िलाफ़ कुछ हो गया। गुस्सा आने पर ही ओल फोल बगने लगता है, गाली देने लगता है। कुछ बोल दिया, अपनी तबीयत के ख़िलाफ़ कुछ हो गया, फौरन आदमी गुस्से में आ जाता है, अपने आप पर कंट्रोल नहीं रख पाता। तो कंट्रोल न रखने की वजह से ख़ानदान टूट रहा है। तो गुस्से पर ज़रा काबू रखिए। जानते हैं पहलवान कौन है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही बुखारी किताबुल अदब किताब नंबर 78 हदीस नंबर 6114 लैस शदीदु बिसुरा इन्नमा शदीदुल लज़ी यमलिकु नफ्सहु इंदल ग़ज़ब। वो पहलवान नहीं है जो अखाड़े में दूसरे पहलवान को पछाड़ दे, बल्कि असली पहलवान तो वो है कि गुस्से के वक्त अपने आप पर काबू रखे। जो काबू रखता है वो बेहतर है। गुस्से को पी जाने वाले लोग अच्छे हैं, अल्लाह ऐसे लोगों से मोहब्बत करता है। सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 134 الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس। नेक लोगों की निशानी बयान की गई कि वो लोग अल्लाह के रास्ते में माल खर्च करते हैं, परेशानी में भी आसानी में भी अल्लाह के रास्ते में देते हैं। والكاظمين الغيظ, और गुस्से को पी जाते हैं। गुस्से को पी जाइएगा, ख़ानदान नहीं टूटेगा। गुस्सा ज़्यादा कीजिएगा और गुस्से का गलत इस्तेमाल कीजिएगा, आपका ख़ानदान टूट जाएगा, ख़ानदान बिखर जाएगा। फैमिली चाहे छोटी हो, फैमिली चाहे बड़ी हो। والعافين عن الناس, और नेक लोग तो वह हैं जो लोगों को माफ़ करते हैं। तो माफ़ करने की वजह से ख़ानदान बना रहेगा। अपने अंदर माफ़ी का जज्बा लाइए, अगर ये नहीं लाएंगे तो बड़ा नुकसान हो सकता है। याद रखिएगा, जो कोई भी गुस्सा पी लेगा, कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला अलग से एक हूरईन मन पसंद की उसको अता करेगा। अल्लाह अकबर, कितना बड़ा इनाम है। गुस्सा पी जाने वाले के लिए इतना बड़ा इनाम है कि उसके मनपसंद की हूरईन मिलेगी। दलील सूरह नबी दाऊद किताबुल अदब किताब नंबर 40 हदीस नंबर 4777 4777 मन कज़म गैज़न व हुवा क़ादिरुन अला अन युनफ़िज़हु दाअहुल्लाहु यौमल क़ियामा अला रुउसिल ख़लाइक़ सुम्मा युख़य्यिरुहु मिन अय्यिल हूरिल ईनी शाअ। जो गुस्से को पी गया, जबकि वो ताकत रखता था कि अपने गुस्से का इजहार करे, अपने गुस्से को नाफिस कर ले, कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला सब लोगों के सामने बुलाएगा और कहेगा, इख्तियार देगा कि जिस हूरईन को तू पसंद करता है तू उसको ले ले। देखा आपने कितना बड़ा इनाम है। तो गुस्सा जो है ये असल जड़ है, उसके ऊपर अगर काबू रखेंगे तो ख़ानदान नहीं टूटेगा। अब एक बात और, हदीस में फजीलत सुन लिए, कुरान में फजीलत सुन लिए, जी गुस्सा नहीं करना चाहिए। भाई गुस्सा तो आएगा, अगर सामने गलत काम हो रहा है तो गुस्सा तो आना ही चाहिए। गलत काम को देखें तो गुस्सा आना चाहिए, प्यारे अंदाज से उसका इजहार होना चाहिए। अब आदमी को गुस्सा ही नहीं आता तो सही नहीं है ये। एक सांप की दोस्ती एक बुज़ुर्ग से हो गई, तो बुज़ुर्ग साहब ने ये कहा सांप से कि जी दोस्ती तो हुई है लेकिन आपने किसी को काटना नहीं। तो सांप ने कहा ठीक। अब सांप बेचारा रास्ते में पड़ा रहता, जो भी आता उसको मार के चला जाता, क्योंकि सांप ने बुज़ुर्ग से ये कहा है कि वो किसी को नहीं काटेगा। अब लोगों को मौका मिल गया, तो ज़्यादा शुद्धे बन के भी रहेंगे तो बड़ा मसला हो जाएगा, हल्के में लोग ले लेते। तो बेचारा सांप अधमरा हो गया। तो बुज़ुर्ग साहब से मुलाकात हुई, उनके पास मिलने के लिए गया तो कहा, बुज़ुर्ग साहब देखिए मेरी ये हालत पतली हो गई। बोले कैसे? जो भी आ रहा है मार के जा रहा है, बदला निकाल रहा है, क्या मालूम क्या कर रहे हैं, मार के जा रहा है ठोकर। परेशानी बढ़ गई। तो बुज़ुर्ग साहब ने कहा कि जी काटने से मना किया था
फन उठाने से थोड़ा ना मना किया था। जो कोई मारने आता तो ज़रा फन उठा देते तो भाग जाता, नहीं मारता। तो अगर हम और आप गुस्सा ही नहीं करेंगे तब तो गड़बड़ हो जाएगा भाई। गलत काम हो रहा तो गुस्सा तो होना ही चाहिए, लेकिन उसका इजहार सही तरीके से हो, नुकसान वाला काम नहीं होना चाहिए। तो ख़ानदान जो टूट रहा है, बिखर रहा है, गुस्से के गलत इस्तेमाल की वजह से बिखर रहा है, टूट रहा है, तो उसको बचाना पड़ेगा। अगर बचाते हैं तो बड़ा फ़ायदा, और अगर गलत इस्तेमाल करेंगे गुस्से का तो बड़ा नुकसान है। जब भी गुस्सा आ जाए तो औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम पढ़ लीजिए। जब भी गुस्सा आ जाए तो जिस जगह पर खड़े हैं वहाँ से हट जाएँ। जब भी गुस्सा आ जाए, अगर बैठे हुए तो उठ जाएँ, उठे हुए तो बैठ जाएँ, नज़र दोनों एक दूसरे से अलग कर लें, वज़ू बना लें। वज़ू बना लेने से क्या होगा, क्योंकि गुस्सा जो है एक आग है और आग को ख़त्म करना पानी के ज़रिए, तो वज़ू बना लेना और औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम पढ़ना, ये सबसे अहम है। क्योंकि गुस्सा शैतान की तरफ से, और शैतान तो चाहता ही है कि लोग टूट जाएँ, चाहता कि नहीं चाहता, तोड़ देना चाहता है। कुछ इंसान भी लगे हुए हैं कि अरे इस ख़ानदान में बहुत प्यार है, बहुत मोहब्बत है, इस घर में भाई भाई बहुत प्यार से रहते हैं, माँ बाप हैं, भाई बहन है, किसी तरीके का कोई मसला नहीं, कोई टेंशन नहीं, घर को बर्बाद करना है, लोग तो चाहते ही हैं। तो शैतान को मौका मत दीजिए, लोगों को मौका मत दीजिए, अपने गुस्से पर काबू रखिए, ये ज़्यादा फ़ायदा है और इसी का फ़ायदा है असल। अगर ऐसा नहीं है तो नुकसान ही नुकसान है। मियाँ बीवी के दरमियान जुदाई कौन कराता है? अब देखिए, घर का अपना ख़ानदान टूट रहा है, शैतान बीच में आता है और जुदाई करा देता है। सही मुस्लिम किताब सिफातिल मुनाफिकीन, किताब नंबर 50, हदीस नंबर 2813, 2813, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन इबलीस यज़ा अरशहु अल मा सुम्मा यबअसु सरायाहु, कि इबलीस अपना तख्त पानी पर लगाता है और अपने चेले चपाटे को भेजता है, लोगों को फितने में डाले, लोगों को परेशान करे। फ़अदनाहुम मिन्हु मंज़िलतन अअज़मुहुम फितनतन, जो सबसे ज़्यादा फितना करता है वो उनके दरमियान अहम माना जाता है, उनमें से अहम होता है, जो सबसे बड़ा फितना लेकर आए, आजमाइश लेकर आए। यजीउ अहदुहुम फ़यकूल फ़अलतु क़ज़ा व क़ज़ा, एक आता है यानी शैतान का चेला एक आता है और ये कहता है मैंने ये किया, मैंने वो किया, किसी को ऐसा कर दिया, किसी को वैसा कर दिया, किसी को ये काम पे लगा दिया, किसी को ये काम पे लगा दिया। तो इबलीस क्या कहता है, जो शैतानों का शैतान है, जो शैतानों का सरदार है, वो क्या कहता है, फ़यकूल मा सनअत शैयन, तूने कुछ भी नहीं किया। यानी हर शाम आते हैं, मिलते हैं, कहते हैं, हर शाम चेला आता है, कहता है, तो इबलीस क्या कहता है, सरदार क्या कहता है, तूने कुछ नहीं किया। सुम्मा यजीउ अहदुहुम फ़यकूल, फिर एक और आता है उसका चेला और ये कहता है, मा तरक्तुहु हत्ता फर्रक्तु बैनहु व बैन इमरअतिही, कि मैं किसी आदमी के पीछे और उसकी बीवी के पीछे उस वक्त तक लगा रहा जब तक के दोनों के दरमियान जुदाई न करा दी। जब ऐसा बोलता है तो इबलीस क्या कहता है, रावी बयान करते हैं कि इबलीस क्या करता है, फयुदनी है मिनहु, उसको अपने से करीब कर लेता है और कहता है, नेमा अंत, तूने बड़ा अच्छा काम किया, मियाँ बीवी के दरमियान तूने जुदाई करा दी, तूने बड़ा अच्छा काम किया। आमश की रिवायत वो कहते हैं, फ़यल तज़िम हो, गले लगा लेता है, चिमटा लेता है, शाबाश, बहुत खूब। गौर करें नाज़रीन किराम, कितने लोग हैं जो इबलीस को हंसने का मौका देते हैं, देते कि नहीं देते, ये क्या भाई मामूली मामूली बात पर तलाक तलाक तलाक। अच्छा, और अगर बीवी बोलने लगे खुला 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 तो मसला गड़बड़ हो जाएगा। शैतान को मौका मत दीजिए, लोग अपने ख़ानदान को तोड़ लेते हैं, फिर बाद में रोते रहते, अफसोस करते, अरे मेरा ख़ानदान टूट गया, मेरी बीवी चली गई, मेरे बाल बच्चों का क्या होगा, पहले क्यों नहीं सोचा। गुस्से में आकर आदमी ने ऐसा किया है, गुस्से में आकर कभी तो ऐसा नहीं हुआ कि भाई कुछ ना कुछ सोना लेकर आ जाए। याद रखिए, शैतान को मौका मिल जाता है जब हसद की आग दिल के अंदर आ जाए, जब जलन दिल के अंदर आने लगे, तो शैतान को मौका मिलता है। भाइयों के दरमियान जुदाई कराने में शैतान को बड़ा अच्छा लगता है, मियाँ बीवी के दरमियान जुदाई में अच्छा लगता है, भाइयों के दरमियान जुदाई कराने में बड़ा मज़ा आता है। आइए गौर करें, सूरह यूसुफ सूरह नंबर 12 आयत नंबर 100, वरफा अबवैह अलल अर्श व खर्रु लहु सुज्जदा व क़ाल या अबति हाज़ा तावील रुयाय मिन क़ब्ल क़द जअलहा रब्बी हक़्क़ा व क़द अहसन बी इज़ अख़रजनी मिनस सिजन व जाअ बिकुम मिनल बदवी मिन बादि अन नज़ग़ अश्शैतानु बैनी व बैन इख़्वती इन रब्बी लतीफ़ुल लिमा यशा
إنه هو العليم الحكيم ورفع أبويه على العرش وخر له سجدا. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے بھائیوں کے درمیان جدائی کس نے کرائی؟ شیطان نے کرائی. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ماں باپ کو تخت پر بٹھایا اور جتنے تھے سب نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو سجدہ کیا. ورفع ابویہ علی العرش وخر له سجدا وقال یا ابت ھذا تعبیل رؤیا من قبل. کہا میرے ابا یہ میرے خواب کی تعبیر ہے جو میں نے دیکھا تھا. ھذا تعبیل رؤیا من قبل قد جعلها ربی حقا. رب نے اس کو سچ کر دکھایا. وقد احسن بي اذا خرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد ان نزغ الشيطان بيني وبين اخوتي. میرے رب کا احسان تو یہ ہے کہ اس نے جیل سے مجھ کو نکالا اور آپ لوگوں کو دیہات سے شہر میں لے کر آ گیا جبکہ میرے اور میرے بھائیوں کے درمیان شیطان نے جدائی کرائی. ان ربی لطیف لما یشاء انه هو العلیم الحکیم. بے شک میرا رب جو چاہتا ہے اچھے طریقے سے کرتا ہے, وہ جاننے والا اور حکمت والا ہے. یاد رکھیے گا, معاف کر دینے سے خاندان نہیں ٹوٹتا. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائیوں نے کیا کیا؟ کنویں میں ڈال دیا, لیکن یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے بدلہ نہیں لیا. اگر ہم اور آپ بھی ایسا کریں تو اپنا خاندان نہیں ٹوٹے گا, اپنے بھائی نہیں ٹوٹیں گے. جبکہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام مصر میں ہیں, بادشاہ بنے ہوئے ہیں, ان کے بھائی دو چار مرتبہ گئے, سب کو مروا سکتے تھے, کنویں میں ڈلوا سکتے تھے, لیکن سب کے ساتھ احسان کیا. اور آخر میں کیا کہا؟ سورہ یوسف سورہ نمبر 12 آیت نمبر 92, لا تصریب علیکم الیوم یغفر اللہ لکم وہو ارحم الراحمین. آج کے دن کوئی سرزنش نہیں ہے, اللہ تعالیٰ تم لوگوں کو معاف فرمانے والا ہے, وہ رحم کرنے والا ہے. یہ دل گردے کی بات ہے معاف کر دینا, اور معاف کر دینا نبیوں والا کام ہے. جو کوئی بھی معاف کر دیتا ہے وہ اپنے خاندان کو بچا لیتا ہے. خاندان کو ٹوٹنے سے بچانا ہے تو معافی کا جذبہ اپنے اندر پیدا کیجئے. جا بھائی میں نے معاف کیا, جا بھائی میں نے معاف کیا, ختم. چھوٹی چھوٹی بات کو کیا لینے کا, بتنگڑ کیا بنانے کا, لوگ بناتے رہتے. دل کے اندر اگر گھاؤ رکھیں گے, دل کے اندر کوئی چیز رکھے رہیں گے, خاندان ٹوٹ جائے گا. دل سے نکال دیا کیجئے, معاف کرنا سیکھیے تو خاندان بچا رہے گا. کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ طبیعت کے خلاف کوئی چیز کرنی پڑتی ہے, دل تو نہیں مانتا لیکن کرنا پڑتا ہے. بھائی بھائی کے درمیان جھگڑا ہے, آپس میں جھگڑا ہے, خاندان میں جھگڑا ہے, زمین کو لے کے جھگڑا ہے. جی یہ میری زمین ہے, حق پر ہونے کے باوجود بھی جس نے بھی اپنا حق چھوڑ دیا تو جنت کے کنارے میں اس کو جگہ مل گئی. بھلا بتائیے کون ایسا کر سکتا, اپنا حق چھوڑے گا کوئی؟ لیکن جس نے بھی چھوڑ دیا, کیونکہ جھگڑا نہیں چاہتا, وہ دب کے نہیں کیا, چھوڑ دیا, اللہ کے لیے چھوڑا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ سورہ نبی داؤد کتاب الادب کتاب نمبر 40 حدیث نمبر 4800 انا ضعیم فی ربض الجنہ لمن ترک المراء وان کان محقا. میں گارنٹی دیتا ہوں جنت کے کنارے میں ایک گھر کی اس آدمی کو جس آدمی نے حق پر ہونے کے باوجود بھی اپنا حق چھوڑ دیا. بھائی نے لے لیا, بھائی چلو چچا نے لے لیا, کسی نے لے لیا, کوئی اپنے والے ہی نے لیا, سگے والے ہی نے لیا, حق پر ہے لیکن پھر بھی چھوڑ دے رہا ہے. تو اگر ہم اور آپ یہاں چھوڑ دیں گے تو کل قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک گھر جنت میں دلوائیں گے. اب آپ ہی بتائیے, یہاں کا گھر چاہیے یا جنت والا گھر چاہیے؟ بولیے جنت والا چاہیے نا بھائی, کیونکہ منزل ہماری وہی ہے, وہیں پہنچنا ہے. تو یہاں اگر ہم اور آپ چھوڑ دیتے ہیں, معاف کر دیتے ہیں تو خاندان ہمارا نہیں ٹوٹے گا. لیکن اگر معاف نہیں کریں گے, چھوڑیں گے نہیں, ٹوٹتا چلا جائے گا. ایک دوسرے کے خلاف غیبتیں ہوگی, چغل خوری ہوگی, پریشانی بڑھے گی, آپس میں دیکھیے گا کچھ سالوں کے بعد مرڈر ہو جائے گا, خاندان بکھر جاتا ہے, ٹوٹ جاتا ہے. اس لیے اس کو بچانا پڑتا ہے, اور بچانے کے لیے کبھی کبھی اپنے حق کی بھی قربانی دینی پڑتی ہے. تو جس نے بھی یہ سب سیکھ لیا ہے اور وہ قربانی دے رہا ہے تو اپنے خاندان کو بچا رہا ہے. یاد رکھیے گا, خاندان کو ٹوٹنے سے بچانا ہے. کیسے بچایا جا سکتا ہے؟ آئیے کوشش کریں, دیکھیں کہ اپنا خاندان نہ ٹوٹے. ناظرین اکرام, اس سلسلے کو ہم پھر آئندہ نشست ملیں گے, آئندہ نشست میں بھی ضرور شامل رہیے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے خاندان کو ٹوٹنے سے بچا لے, آپس میں محبت پیدا کر دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.